वालेकुम नाजरीन मैं जायरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपको इम्तिहान में नक़ल के बारे में कुछ बताऊंगी। शुरू करती हूँ बशमिल रहीम अल्लाहदिन वाल मोहम्मद कमस तब्राहिम वालब्राहिम इनका हमीद व मजीद अल्लाबारिका मोहम्मद वाल महमदीन कम अबा रक्त इब्राहिम इब्राहिमीदीद किसी मुफ़िर का कौल है कि अगर किसी कौम की तबाही चाहते हो तो उसके तलेब इलमों में नक़ल का रुझान पैदा कर दो। अब मैं आपको बता रही हूँ कि मेरे वतन पाकिस्तान में क्या हुआ है यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो ये कोटा सिस्टम बनाया गया कोटा सिस्टम से पहले नक़ल का रवाज नहीं था कोटा सिस्टम में ये हुआ कि कराची के तलेब को महदूद कर दिया गया और जो शूब सिंध के तलबा थे उनके लिए नकल के दरवाज़े खोल दिए गए मैं माजरत चाहती हूँ शूब सिंध के तलबा से क्योंकि तो तो सब ऐसे नहीं हैं और यह नहीं होंगे लेकिन हो ये रहा है कि जुल्म, ये उन तालबों के साथ भी जुल्म है, ऐली किसी और के साथ नहीं बल्कि उन तालब इलमों के साथ भी बड़ा ऐसी जो बगैर पढ़े लिखे और वो पेपर देने बैठ जाते हैं किताबें खोलते हैं और नकल करते हैं इस मौजूदगी में नकल होती है वो इस खुद करवाते हैं क्योंकि उनको उसके पैसे मिलते हैं अभी एक वीडियो वायरल हुई तो एक उस्ताद पाँच सौ रुपये ले गिन रहा है तालब इलम ने उसको दिया है तालब में छोटी उम्र के हैं बहुत बड़ी उम्र के नहीं हैं और अब आप मुझे बताइए फ़ी पर्चा पाँच सौ जबकि कितनी गुरबत है आप देखिए जगहों पे कितनी गुरबत है सुबह में वो मजबूर वालदान पाँच सौ रुपये फ़ी पर्चा किस तरीक़े से जमा करते होंगे और देते होंगे फिर उस को रिश्वत के तौर से तो वो पाँच सौ रुपये गिन रहा है गिनने के बाद वो उस्ताद जो है उस्ताद है या उस्ताद का कोई वो है नुमाइंदा है वो लेके फिर आगे बढ़ जाता है ये वीडियो मौजूद है यूट्यूब पर और सुनने में आया है कि पूरे पूरे इम्तहानी मराक़ जो हैं वो फरोख्त किए जाते हैं अब ये कैसे फरोख्त होते हैं बताया जा रहा है ऐसे फरोख्त होते हैं जैसे कि थाने फरोख्त होते हैं आलम सवाब लेकिन नकल तो मैंने खुद देखी है फिर एक बासर शख्सियत के के भतीजे साहब वो तो बाकायदा स्टाफ रूम में बैठ के नकल कर रहे हैं और किताब से नकल कर रहे हैं किताबें कागज़ हर चीज़ मैसर है नकल करने के लिए और पूछ का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है जो पूछ गछ करेगा उसको उसदे से बर्खास्त कर दिया जाएगा तो अब जब ये डॉक्टर इंजीनियर नाम बन के आते हैं तो ये उहदों पे आ जाते हैं अब बिठा दिए जाते हैं और इस तरह से जायज़ जो तलबा होते हैं काबिल जायज़ उनकी हक तल्पी होती है अब इसका किया क्या क्या जाए इसका कोई इलाज तो होगा ना तो यहाँ जो है कैनेडा में और दुनिया के किस मुल्क में है मुझे ये तफसी नहीं मालूम है लेकिन मैं कैनेडा के लिए बता रही हूँ कि तीन तीन महीने का सेमेस्टर होता है इम्तहान नहीं लिए जाते हैं वो जो सेमेस्टर होते हैं बच्चों के वो उनका अपना एक तरीक़ार है जिसमें नकल का कोई शाइबा भी नहीं होता है और उन तीन महीने के सेमेस्टर्स में बच्चों को अपनी काबिलियत दिखानी होती है और उन्हीं के उन्हीं सेमेस्टर्स के ऊपर उनको मार्क्स मिलते हैं ये एक बड़ा अच्छा सिस्टम है और मैं ये नहीं कहूँगी कि सुबह सिंध के हर तलफी हो किसी भी मामले में बिलखसूस तलबा के लिए लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी उन बच्चों से भी अपने प्यारे वतन के प्यारे नौजवानों से कि वो नकल का रुझान छोड़कर पूरी तनदही से अपनी तालीम हासिल करें और उसकी बुनियाद पर वो नंबर लें ये उनके लिए भी अच्छा होगा उनकी अगली नस्लों के लिए भी अच्छा होगा वो शर्मिंदगी नहीं महसूस करेंगे उनको ज़मीर मलामत नहीं करेगा और जब वो इसदे पर भी जाएंगे अल्लाह ताला भी खुश होगा और वो खुद भी खुश होंगे ये तो मैं बात कर रही थी कोटे की अब कोटा सिस्टम जो है वो सिर्फ कराची के लग, बच्चों के लिए है इसके नतीजे में ये हुआ है कि कराची का जो नौजवान पढ़ लिख जाता है ज़ाहिर अल्लाह ताला की मेहरबानी से बहुत मेहनत करते हैं करते होंगे नक़ल यकी उनको भी मौक़ा मिलता होगा जहाँ लेकिन कराची के जो महाजिर बच्चे हैं उनमें नकल का रुझान बहुत कम है और अल्हम्दुलिल्लाह वो खूब मेहनत करते हैं समाज में अपना मुकाम बनाते हैं और उसके बाद फिर बाहर निकल जाते हैं जब बाहर निकल जाते हैं तो फिर पलट के नहीं आते हैं वो अपनी दुनिया बाहर ही बना लेते हैं पंजाब में भी है ऐसी बात नहीं है कि पंजाब में नहीं करते हैं पंजाब में पूरा पंजाब पूरा आज़ाद कश्मीर भरा हुआ है बैरून मुल्क जाने वालों के लिए और वो भी बहुत मेहनती हैं पूरे मुल्क के नौजवान बहुत मेहनती हैं मेरे और मुझे बड़ी खुशी है इस बात की तो जो नकल करते हैं मैं उनकी हजूर गुजारिश कर रही हूँ कि खुदा रहा वो अपनी वो बनाए अपनी साख बनाएं कि हमें नकल नहीं करना है और कोई अगर उनको कहे कि नकल होती है तो वो चैलेंज कर सकें कि सबूत दो के नकल होती है अभी तो सबूत मौजूद हैं सब इधर से उधर तक वीडियोस वायरल हैं कि किस किस तरीके से रिश्वत ली गई है इस तलबा दोनों मुलविस हैं तलबा को खाली क्यों कहा जाए इल्म को कैसा बरए फरोख्त कर दिया है इस ने खुदा बंद करीम हिदायत अता करे ऐसे लोगों को जो इल्म को इस तरीके से तजारत का ज़रिया बना रहे हैं और मासूम बच्चों के साथ ये ज़्यादीती कर रहे हैं मुझे नहीं मालूम कि वो किस तरीके से पांच पर्चे होते हैं आमतौर से तो बताइए पांच पर्चों के पांच पंजे पच्चीस सौ और ये महंगाई का ज़माना और ये वालदान की मजबूरी कि वो कहीं ना कहीं से करके पच्चीस सौ रुपये जमा करें और उस्ताद को दें वरना तो फ़ेल कर दिए जाएंगे पढ़ेंगे तो फेल किए जाएंगे नहीं पढ़ेंगे तो भी फ़ेल किए जाएंगे अल्लाह ताला ने एक हिदायत अता करे सबको